बेटे ने अक्सर सुन रखा था माँ बाप से कि माँ का कर्ज कोई उतार नहीं सकता है। और ये बात उसके मन में बैठ गई थी कि जैसे ही मैं बड़ा हो जाऊंगा और बड़ा होकर के कोई कमाई करने लग जाऊंगा तो मैं अपने माँ का कर्ज उतारने की पूरी कोशिश करूंगा और एक दिन मैं माँ का कर्ज उतार करके ही रहूंगा। बिल्कुल वैसा ही हुआ, जॉब लग गया। जिस तरह से उसको जॉब लग गया, बिजनेस चल पड़ा और उसने पैसा कमाना शुरू कर दिया तो एक दिन उसको बहुत सारे पैसे मिले और वो पूरे पैसों की एक पूरी गट्ठी लेकर के, पूरे नोटों की गट्ठी लेकर के ला करके लाया और माँ के चरणों में फेंक दिया। माँ, ये उठाओ अपना कर्ज, ये उठाओ आपका कर्ज, मैंने आपका कर्ज उतार दिया है। आप कहते थे बार बार कि माँ का कर्ज कोई उतार नहीं सकता है। माँ ने कहा, बेटा इन पैसों से आपका कर्ज नहीं उतरने वाला है, इन पैसों से आपका कर्ज नहीं उतरेगा। बेटे ने सोचा, माँ और क्या करूं, किस तरीके से मेरा कर्ज उतर सकता है, आप वो तरीका बता दीजिए, बिल्कुल उसी तरीके से मैं आपका कर्ज उतार दूंगा। माँ ने कहा, बेटे कुछ नहीं करना है, कहीं नहीं जाना है, बस आपको एक रात मेरे पास होना है, बस आपको एक रात के लिए मेरे पास होना है। बेटे ने कहा, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मैं आपके पास आज सोऊंगा और आपका कर्ज जरूर उतार दूंगा। वही बात हुई, शाम को रात हो गई, बेटा मां के पास सो गया, दोनों को नींद आ गई। मां जगी और बेटे को कहने लगी, बेटा खड़े हो जाओ, मुझे एक गिलास पानी ला करके दो, मुझे प्यास लगी है। बेटा खड़ा हुआ और दौड़ा दौड़ा गया और एक गिलास पानी लेके आया। वो बोला, माँ ये लो एक गिलास पानी। बेटा फिर सो गया। माँ ने थोड़ा पानी पिया और थोड़ा उसने उस बेटे की साइड पे गिरा दिया और वो जगह गीली हो गई। बेटा कहता, माँ हमने पानी गिरा दिया, मेरी जगह गीली हो गई, मेरे को नींद कैसे आएगी। माँ ने कहा, बेटे सो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, सो जाओ। बेटा सो गया। जैसे ही दोबारा फिर बेटे को नींद आई, माँ ने थोड़ी देर के बाद फिर बेटे को जगाया, बेटा मेरा गला सूख रहा है, मुझे एक गिलास पानी चाहिए। बेटे ने कहा, माँ आप लोगों ने क्या खाया है, आपको बार बार प्यास लग रही है, चलो खैर मैं आपको पानी लाके देता हूं। फिर गया और एक गिलास पानी लेके आया और माँ को दे दिया और बाद में फिर वो सो गया। जैसे ही माँ ने पानी पीना शुरू किया और उसने कुछ पानी पिया और कुछ बेटे वाली साइड पे गिरा दिया। बेटे को बहुत गुस्सा आया, माँ आप बार बार मेरी साइड में पानी गिराए जा रही है, मेरी साइड गीली किए जा रही है, मैं किस तरह से सो पाऊंगा, मुझे नींद नहीं आएगी। सो जा बेटा सो जा, माँ ने कहा। बेटे को नींद आ गई, माँ फिर सो गई। वास्तव में माँ सोती नहीं है। माँ थोड़ी देर के बाद फिर बेटे को जगाती है, बेटा उठो जरा, उठो, मुझे एक गिलास पानी ला के दो, मेरा गला सूख रहा है, मुझे कुछ कुछ हो रहा है, पता नहीं क्या बात है। बेटा उठा और बेटे ने कहा, माँ आप बार बार पानी क्यों मांग रही हैं, आप क्या खा के सोई थी, आपको इतनी प्यास आज क्यों लग रही है, क्या रीजन है, बार बार आप पानी मांगे जा रही हैं। चलो खैर, बेटा फिर गया और एक गिलास पानी लेके आया और माँ को दे दिया और फिर सो गया। माँ ने फिर थोड़ा पानी पिया और उस साइड गिरा दिया और बेटे को बहुत गुस्सा आया। बेटा आग बबूला हो गया, कहता, माँ तू अंधी है, तेरे को दिखता नहीं, मेरे वाली साइड पूरी आपने गीली कर दी, मेरे को नींद कैसे आएगी, मैं कैसे सो पाऊंगा, आपने सारा बिस्तर खराब कर दिया, मेरी सारी नींद खराब कर दी। बस एक ही रात तो सोना था, आपने कहा था एक ही रात तो सोना था मेरे को आपके पास, वो भी आप सोने नहीं दे रही हैं। माँ ने कहा, बेटा धीरज रखो, बेटा धीरज रखो, जब आप छोटे थे, जब आप बचपन में बिल्कुल 2 दिन 4 दिन 10 दिन 15 दिन के थे, 1 महीने के थे, बेटा आप लोग भी बिल्कुल इसी तरीके से बार बार पानी पीते थे, बार बार मल मूत्र कर देते थे, पेशाब कर देते थे और बिस्तर गीला हो जाता था। और बिस्तर गीला हो जाने के कारण बेटा आपको नींद नहीं आती थी, आपको नींद नहीं आती थी, इसलिए मैं क्या करती थी, आपको सूखी जगह सुलाती थी और मैं खुद गीली जगह सो जाया करती थी बेटा। और कई बार तो ऐसा होता था पूरी पूरी रात निकल जाया करती थी।
आप रोते थे, आप चिल्लाते थे, आपको नींद नहीं आती थी, पूरी पूरी रात मैं आपको दवाइयां देती रहती थी, आपको पानी पिलाती रहती थी, आपका मलमूत्र साफ करती रहती थी, आपका पेशाब साफ करती रहती थी, आपके नीचे पड़े हुए जो कपड़े होते थे वो बदला करती थी, क्योंकि आपको गीली जगह पर नींद नहीं आती थी। और फिर मैं आपको उठा करके सूखी जगह सुलाती थी और मैं खुद गीली जगह सोया करती थी। बेटे की आंखें खुल गई। बेटा उठा, बेटा कहता मां मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो, आपने मेरी आंखें खोल दी, सच में मां का कर्ज कोई नहीं उतार सकता, मुझे माफ कर दो।